अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये हमारा कारोबार है, ठीक है, जिधर से हम रोज़ी रोटी कमाकर अपने बच्चों के लिए लेके जाते हैं। ये देखो, तो ये हमें कबाड़ में एक मशीन आई है, ये देखें, सुपर एशिया की मशीन है। ये चेकअप करवाएंगे, ये देखो, ठीक है, गुजरांवाला की बनी है, ये साफ़ सुथरी, और इसकी जो है वो कंडीशन भी बिल्कुल साफ़ है। तो इसकी प्राइस की बात करें तो बिल्कुल मुनासिब है, क्योंकि हम जो कारामद चीज़ होती है ना, वो अलहदा रेट पे ले लेते हैं और अलहदा रेट पे हम इसको ना सेल कर देते हैं। तो ये चेक करो, मैंने आपको अभी चला के भी दिखाऊंगा। हुई है सुपर एशिया की, जो कबाड़ में हमें ये मिली है, ठीक है, कबाड़ में हमने ख़रीदारी की है। तो अभी ये देखो, हम चला के दिखाएंगे, ठीक है। ये स्विच लगा दी है और ये चल रही है, ठीक है। ये सिर्फ कीमत की बात करें तो सिर्फ आपके लिए 4000 रुपये है।